हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक वंस अगेन टू अवर चैनल। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट इंग्लिश। इंग्लिश का ओरिजिन कहाँ से हुआ है और इंग्लिश लैंग्वेज हम क्यों पढ़नी चाहिए, हम क्यों सीखते हैं, रीज़न क्या है, कौन कौन से बेसिक कंसेप्ट हैं इंग्लिश के, वो सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो विदाउट फर्दर डिले लेट्स गेट स्टार्ट टुडे सेशन। इफ़ यू रियली लाइक दिस वीडियो देन डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अवर चैनल। आफ्टर वॉचिंग यू कैन एनालाइज our content. So in this video let's start today's session without further delay. As we know that the language is the only source to express our feeling and express our ideas and our emotions. Only language is the main component. With the help of language, we can express our thought and ideas. And if I talk about English language, then English is a mixture language. English is a mixture language. And it covers all the language. English is a mixture of all kind of languages. Remember this thing. Where English literature, if I talk about English literature, then literature teaches the way to live and a calm and happy life with the help of moral stories, poetry, dramas, novels, etc. These all the content which cover under literature. With the help of literature we learn how to live. Next thing is grammar. English grammar is the main component. Basically grammar is the main component for every in every language. So it acts as a science that helps us to write, read and speak English fluently, correctly. Next thing is spoken English. Why we should spoke English? You know, spoken English is a part of English that helps us to make conversation. Remember one more thing. Grammar is the soul of any language. Grammar is the soul of any language. Let's talk something more about English. So letter. What is the use of letters in English? You know, letters is the key factor, or we can say letter is the brick of English grammar. Letter is the brick of English grammar. Next thing is alphabet. The collective form of all 26 letters is called alphabet. Alphabet basically 26 letters हैं, उनसे मिलकर ही जितने भी total letters होते हैं उनको ही alphabet बोलते हैं. So basically letters are of two types. First one is vowel and second one is consonant. Where vowels R, A, E, I, O, U, these are vowels. And if I talk about consonant, then all the 21 letters except 5 vowels in English alphabet are called consonant. All 21 letters are called consonant. We use as a consonant except 5 vowels. Now we talk about word. Now a group of letters, or we can say a group of alphabet, is called word, which also give meaning. Then we can say it is a word. Suppose English, Hindi, fruit, country, these are the words. Complete sense nikal ke aa raha hai inse, to hum inko word bolenge. Now what is clause? अगर clause की बात करें तो English में clause का भी बहुत role रहता है. Clause is a group of words that form part of sentence and keeps a subject as well as predicate. Now we talk about sentence. Sentence is very popular in English. A group of words that make some sense
a group of words that make some sense. In simple word, this is called sentence. Suppose the people of my village are hard working and I am sitting in the room. So these are the example of sentence, and or we can say in itself these are sentence. You know, sentence are four type, in which first one is assertive sentence, means sadharan vakya, a sentence that is used either positive or negative, which show either positive or negative sentence, and that is called assertive sentence. Suppose the sun rises in the east, so which shows positive sentence. If I take another example, then he put the key on the table. So these are the example of assertive sentence. Now we talking about interrogative sentence. What is interrogative sentence? मैंने interrogative sentence बहुत वीडियो में डिस्कस करा है और बहुत सारे वीडियो में इसके सेंटेंस भी रखे हैं. अगर आपने प्लेलिस्ट पे जाकर नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर चेकआउट कर सकते हैं, और कंप्लीट प्लेलिस्ट मैंने अपलोड कर चुका हूँ मैं, एंड ये कंटिन्यू चल रहा है अभी भी. तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा, अगर नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें. सब्सक्राइब तो चैनल को कर ही लें फ्यूचर में वीडियोज़ ईजिली पाने के लिए. तो बैक टू अवर टॉपिक इंट्रोगेटिव सेंटेंस. द सेंटेंस विच अराइजेस क्वेश्चन, द सेंटेंस विच अराइजेस क्वेश्चन, इन सिंपल वर्ड दिस इज कॉल्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस. सपोज वेयर डू यू लिव, बाय हैव यू स्टार्टेड स्टडिंग, बाय हैव यू स्टार्टेड स्टडिंग, वॉट डिड दे से टू यू, वॉट डिड दे से टू यू. नेक्स्ट इज लेट्स टेक अनदर एग्जाम्पल, When did you arrive? After interrogative sentence, we talk about imperative sentence. What is imperative sentence? A sentence that make the sense of order or request is called imperative sentence. Which give order and request. This is called imperative sentence. In Hindi, we can say आज्ञावाचक sentence, आज्ञावाचक वाक्य. Let's take some example with the help of example. We understood is in easy way what is imperative. Please help me. This is the example. Please help me. Let's take another example. Shut down the window. Do your homework. Kindly come to class on time. Kindly come to class on time. These are the example of imperative sentence. Now we are discussing about exclamatory sentence. What is exclamatory sentence? A sentence which show feeling of surprise, happiness and sadness is called exclamatory sentence. Now what is subject? In English, subject is very main factor in every sentence. What is subject? You know, subject is the leader of any sentence or every sentence. Subject is the leader. Let's take some example. Cow is walking in the field. आज के टाइम में जो villages area में हैं गाय हैं वो छोड़ दी गई हैं, तो वो उन्हीं का मैंने example रखा है. Cow is walking in the field. जैसे I am teaching to you. जैसे why did you not come to class today? Now we talking about predicate. Predicate is the also main factor in every sentence. So what is predicate? Predicate is also a part of sentence that particularly comes to tell us something about the subject. Now we are talking about verb. What is verb? The word which denote an action. In simple, this is called verb. Remember one more thing, which is
इफ एनी सेंटेंस हैज टू वर्ब देन फर्स्ट फर्स्ट वर्ब इज अ हेल्पिंग वर्ब एंड आफ्टर दैट सेकेंड वर्ब इज अ मेन वर्ब. इफ अ सेंटेंस हैज अ सिंगल वर्ब देन इट इज इफ अ सेंटेंस हैज अ सिंगल वर्ब देन इट यूजेज एज अ मेन वर्ब. नाउ वॉट इज ऑब्जेक्ट इन इंग्लिश. ऑब्जेक्ट इज ऑल्सो अ मेन फैक्टर. द वर्ड विच शोज डोमिनेशन ऑफ एक्शन इज कॉल्ड ऑब्जेक्ट. सपोज ही इज प्लेइंग फुटबॉल. लेट्स टेक अनदर एग्जाम्पल. ऑल इन वन ब्रिंग लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन लॉट्स ऑफ नॉलेज. रिमेंबर वन मोर थिंग. द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट. द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट इज अ सेंटेंस. सॉरी द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट ऑफ अ सेंटेंस इज ऑलवेज नाउन और प्रोनाउन. या तो नाउन होंगे या प्रोनाउन होंगे सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट में. नाउन और प्रोनाउन के अलावा और कुछ नहीं होगा सेंटेंस में. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट पर्सन. पर्सन देर आर थ्री पर्सन इन इंग्लिश. थ्री पर्सन फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन थर्ड पर्सन. वेयर द स्पीकर इन फर्स्ट पर्सन द स्पीकर इज कॉल्ड फर्स्ट पर्सन एंड इन सेकेंड पर्सन द लिसनर इज कॉल्ड सेकेंड पर्सन एंड इन थर्ड पर्सन द पर्सन अबाउट होम वी टॉक इनडायरेक्टली इज कॉल्ड थर्ड पर्सन. सो If you really fond in learning English, then you should learn some concept which I discuss now, in which first is time and tense, part of speech, number, basic to advanced. You should take knowledge about these topics if you really want to learn English. Next one is voice, active and passive voice, gender and its type, preposition and its type, determinant. Determinant means something that control or affect what happen in a particular situation. If I talk about what are the type of determinant, then there are various type of determinant in which we give you some type of determinant which is article, possessive, demonstrative, number, ordinal, quantifier. So let's discuss one by one. First one is article, where we talk about a and the. And second one is possessive. In possessive we talk about my, your, his, her, its, our, their, whose. And next one is demonstrative. In demonstrative we talk about this, that, these, those. Next one is numerical. In numerical 1 2 3 4 5 ये numerical term होती हैं. इनको भी कैसे use करते हैं English में ये आपको पता होना चाहिए. Next one is ordinal. In ordinal first, second, third, fourth, fifth इस तरह से use करते हैं English में. Next one is quantifier. In quantifier we talk about a few, the few, another, several, much, many, a lot of, some, very. Now we are talking about exclamatory sentence. डिटेल में exclamatory sentence को start करते हैं और sentence के माध्यम से example के माध्यम से समझते हैं. Exclamatory sentence में may का use करते हैं. May का use basically हम शुभकामनाएँ जब भी देते हैं किसी को तब may का use करते हैं. जब आशीर्वाद देते हैं expression show करने के लिए हम exclamatory sentence use करते हैं भाव व्यक्त करने के लिए. जैसे लोग कहते हैं कि ईश्वर आपको सफलता प्रदान करे. इसको अगर इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हम एग्जांपल के माध्यम से समझ रहे हैं. ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस ही हैं. ईश्वर आपको सफलता प्रदान करे. लेट्स ट्रांसलेट इट. मे गॉड ग्रांट यू सक्सेस. मे गॉड ग्रांट यू सक्सेस. जैसे भगवान आपको क्षमा करे. ये भी सेंटेंस यूज किया जाता है. भगवान आपको क्षमा करे. लेट्स ट्रांसलेट इट. मे गॉड पार्डन यू. मे गॉड पार्डन यू. जैसे आपकी उम्र लंबी हो. आपकी उम्र बढ़ जाए लंबी हो जाए. लेट्स ट्रांसलेट इट. मे यू लिव लॉन्ग. ये तो बहुत पॉपुलर है. मे यू लिव लॉन्ग. जैसे जब कोई कहीं जाता है तो जाने से पहले कहता है
अलविदा दोस्तों, फिर मिलेंगे मित्रों, इस तरह से बात करता है तो इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, गुड बाय माय फ्रेंड्स, गुड बाय माय फ्रेंड्स, ये एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस इस तरह से यूज़ करे जाते हैं। जैसे बड़े बुजुर्ग कहते आए हैं कि भगवान आपको खुश रखे, भगवान आपको खुश रखे, तो इसको भी इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, लेस ट्रांसलेटेड, मे गॉड ब्लेस यू, मे गॉड ब्लेस यू। जैसे कुछ लोग कहते हैं जब कोई आशीर्वाद लेता है तो कहते हैं कि ईश्वर आपकी सभी इच्छाएं पूरी करे, इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, मे गॉड फुलफिल ऑल योर डिज़ायर। जैसे ये एक सेंटेंस बहुत यूज करा जाता है, अरे आप यहाँ, अरे आप यहाँ, तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कंप्लीट शो कर रहा है, इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, अरे आप यहाँ, ओह यू आर हेयर, ओह यू आर हेयर। जस्ट आफ्टर ओहो यू पुट एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। जैसे जब कोई ज़्यादा ग्रुप में लोग ज़्यादा अच्छा काम करते हैं तो सपोज़ कोई अगर टीचर है तो वो बोलता है कि शाबाश मेरे बच्चों, या घर में कोई कहता है शाबाश मेरे बच्चों, इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, वेल डन माई बॉयज, वेल डन माई बॉयज। जैसे तुम बहुत बहादुरी से लड़े, शाबाश तुम बहुत बहादुरी से लड़े, शाबाश तुम बहुत बहादुरी से लड़े, अगर इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, ब्रावो यू फाउट ब्रेवली, ब्रावो यू फाउट ब्रेवली। जैसे किसी का कुछ लॉस हो जाता है ज़्यादा तो बोलता है हाय मैं बर्बाद हो गया, हाय मैं बर्बाद हो गया, तो इसको इंग्लिश में बोले तो कैसे बोलेंगे, अलास आई हैव रुइंड, अलास आई एम रुइंड, आफ्टर अलास यू पुट एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। सो बेसिकली अब बात करते हैं डिटरमिनेंट एंड एडजेक्टिव की। डिटरमिनेंट एंड एडजेक्टिव दोनों में अंतर समझना बहुत ज़रूरी है, काफ़ी लोगों को अंतर ही नहीं पता होता है एडजेक्टिव और डिटरमिनेंट में। डिटरमिनेंट एंड एडजेक्टिव जो होते हैं इसमें सही यूज़ इनका कैसे करा जाता है, ना केवल स्पीकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो ये बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश स्पीकिंग में। सो बहुत से एडजेक्टिव एंड डिटरमिनेंट होते हैं वो सिमिलर दिखते हैं, सिमिलर लगते हैं, जैसे सम एवं, जो सम एंड एनी होते हैं, ईच है एंड एवरी है, ऑल एंड होल है, एंड लिटिल अ लिटिल, द लिटिल, फ्यूअर लेस, ये सिमिलर लगते हैं लेकिन वास्तव में इनका अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग अर्थ निकलता है, अलग अलग मतलब निकलता है इनका। इसीलिए इंग्लिश स्पीकिंग में ना केवल हमें एडजेक्टिव डिटरमिनेंट के सही अर्थ को समझना चाहिए बल्कि किस समय किस एडजेक्टिव डिटरमिनेंट का यूज़ करना है और कैसे किया जाएगा ये भी हमें पता होना चाहिए अगर हमें अच्छी स्पीकिंग करनी है तो, क्योंकि मिस्टेक अगर करते हैं तो लोगों को सही नहीं लगता है, उन पर गलत इमेज बनती है हमारी उनके सामने। सो डिटरमिनेंट एंड एडजेक्टिव में क्या डिफरेंस है, अगर हम ट्रेडिशनल ग्रामर की बात करें तो ट्रेडिशनल ग्रामर में डिटरमिनेंट को एडजेक्टिव से अलग नहीं किया जाता था पहले पुराने ट्रेडिशनल टाइम में, लेकिन जो डिटरमिनेंट है वो एडजेक्टिव का ही भाग है, ये काफ़ी हद तक पहले लोगों को पता था। अब डिटरमिनेंट के रूप में परिवर्तन नहीं होता है, जैसे ए एन द सम ऑल मच एंड बोथ होल एक्सेट्रा, दीज ऑल आर डिटरमिनेंट के एक तरह से पार्ट हैं ये, एंड इनमें कोई भी सफिक्स या प्रीफिक्स जोड़कर कोई परिवर्तन नहीं किया जाता कभी भी, जबकि एडजेक्टिव में हम क्या करते हैं, एडजेक्टिव में हम परिवर्तन कर सकते हैं, एडजेक्टिव में हम चेंजेस कर सकते हैं, जैसे ब्लैक से ब्लैकिस कर सकते हैं, ब्लैकनेस कर सकते हैं, गुड से गुडनेस कर सकते हैं, फास्ट से फास्टर कर सकते हैं, फास्टेस्ट, तो ये चेंजेस हम कर सकते हैं एडजेक्टिव में, लेकिन डिटरमिनेंट में हम चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो ये डिफरेंस एक मेन डिफरेंस था, डिटरमिनेंट का सही यूज़ हम हमेशा नाउन से पहले करते हैं जबकि एडजेक्टिव का
यूज़ जब हम करते हैं एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं तो नाउन के बात करते हैं, वहीं डिटर्मिनेंट का यूज़ हमेशा सर्टेन चीज़ों में करा जाता है और इसके बाद नाउन आता है डिटर्मिनेंट के बाद। एंड डिटर्मिनेंट एडजेक्टिव दोनों में जो दोनों का यूज़ होता है उनमें पहले डिटर्मिनेंट फिर एडजेक्टिव एंड फिर नाउन आता है। एडजेक्टिव का यूज़ डिटर्मिनेंट के पहले नहीं किया जाता कभी भी, ये ध्यान रखना। जैसे ही इज़ अ बॉय, ही इज़ अ गुड बॉय, आई हैव सम पेंसिल, आई हैव सम कलर्ड पेंसिल, दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ डिटर्मिनेंट। इनमें हमने क्या देखा, इन सेंटेंस में हमने जो हमने अभी बात करी, इन सेंटेंस में आ है, सम है, आई हैव सम पेंसिल, सम आया, डिटर्मिनेंट है, एंड गुड एंड कलर्ड एडजेक्टिव है, आई हैव सम कलर्ड पेंसिल, ही इज़ अ गुड बॉय। तो यहाँ पर गुड जो है वो क्वालिटी शो हो रही है एंड सम जो है वो एडजेक्टिव शो कर रहा है। इन सेंटेंस में जो हमने बात करी डिटर्मिनेंट एंड एडजेक्टिव कहाँ कैसे पहचानना है ये हमने बात करी। सो एडजेक्टिव ऐसा वर्ड है जो एक वाक्य में तब यूज़ करा जाता है व्हेन यूज्ड विद अ नाउन और प्रोनाउन, जब ऐड करते हैं समथिंग कुछ इनमें मीनिंग के साथ में, वेदर देयर इज़ अ नाउन और प्रोनाउन। लेट्स टेक अनदर एग्जांपल, जैसे सी इज़ अ गुड गर्ल, जैसे ही गिव मी 5 पेंसिल, दिस इज़ माई पेन। तो हेयर जो डिटर्मिनेंट और एडजेक्टिव वाली टर्म हैं वो कौन कौन सी हैं जो हमने अभी सेंटेंस यूज़ करें, तो यहाँ पर गुड है एडजेक्टिव शो हो रहा है, 5 एडजेक्टिव शो हो रहा है, माई एडजेक्टिव शो हो रहा है। नाउ लेट्स सम मोर सेंटेंस विच इज़ ऑल्सो रिलेटेड विद एडजेक्टिव, इन विच वी टॉक रिलेटेड विद ईच एवरी आइदर नाइदर। ये हमेशा सिंगुलर नाउन के साथ हम यूज़ करते हैं, वर्ब भी इसमें लगाते हैं। तो जैसे एग्जांपल के तौर पे ईच स्टूडेंट गेट्स अ प्राइज, एवरी सीट वॉज एक्यूपाइड, नाइदर बुक इज़ यूजफुल, आइदर बुक इज़ यूजफुल। जैसे सी टेक मेडिसिन एवरी 3 आवर्स, हर 3 घंटे के बाद वो मेडिसिन लेती है। जैसे ही विजिट हेयर एवरी 2 मंथ, हर 2 मंथ के बाद वो विजिट करते हैं। लेट्स डिस्कस सम अनदर सेंटेंस विच इज़ ऑल्सो रिलेटेड विद अ लिटिल, नॉट मच बट सम, कुछ थोड़ा सा। जैसे उसके ठीक होने की आशा कुछ है, उसके ठीक होने की आशा कुछ है, थोड़ी सी है। वी हैव अ लिटिल होप ऑफ हिज रिकवरी, जैसे थोड़ी जानकारी खतरनाक होती है। लेट्स ट्रांसलेट, अ लिटिल नॉलेज इज ऑलवेज डेंजरस, अ लिटिल नॉलेज इज ऑलवेज डेंजरस, जैसे भाई थोड़ा ध्यान देता है। लेट्स ट्रांसलेट, ही टेक अ लिटिल इंटरेस्ट इन पेरेंटल बिजनेस। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट प्रीपोजिशन, अब हम प्रीपोजिशन के बारे में बात करेंगे, प्रीपोजिशन कैसे यूज़ करते हैं और इसका करेक्ट वे में हम कैसे इसका यूज़ कर सकते हैं और स्पीकिंग में इसका क्या रोल है, आइए प्रीपोजिशन को जानते हैं। प्रीपोजिशन एक ऐसा वाक्य है जो हर वर्ड में, हर इंग्लिश स्पीकिंग में यूज़ करा जाता है। ये बेसिकली नाउन और प्रोनाउन से पहले आता है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया भी था। प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन इज़ अ वर्ड, प्रीपोजिशन इज़ अ वर्ड विच डिनोट द रिलेशन द पर्सन एंड और थिंग्स रेफर्स बाय इट हैज विद समथिंग एल्स एंड इट प्लेस्ड बिफोर नाउन और प्रोनाउन। प्रीपोजिशन ऑलवेज प्लेस्ड बिफोर नाउन और प्रोनाउन। लेट्स टॉक सम इम्पोर्टेंट प्रीपोजिशन, इन विच फर्स्ट वी टॉक अबाउट एट और सम, सॉरी एट और ऑन। एट समय के लिए यूज़ करते हैं, एट का, एट डाउन,
at 6 o'clock, at 4:30, at 5 PM, इस तरह से at का यूज़ करते हैं. जैसे he came at 6 PM, जैसे the train will arrive at 4:30 AM. हम at का उम्र के लिए भी यूज़ करते हैं, एज के लिए भी यूज़ करते हैं. जैसे at 16, at the age of 16. जैसे she got married at 20. She got married at 20. Let's take another example. At the age of 20, he got the job. At the age of 20, he got the job. Let's take another example which is also related with at. Night में हम at का कैसे use करते हैं? He was watching TV at night. He was watching TV at night. Let's take another example. He is studying at night. He is studying at night. We also studying at night. अगर at का हम कोई दिनों के लिए यूज़ करें तो कैसे यूज़ करेंगे? He will came on Monday. He was born on 4th June. मंथ आ गया, He was born on 4th June. ऐसे यूज़ करते हैं. On, at, preposition है, remember this thing. At, into. Let's take an example. She is at home. The train is in motion. अभी ट्रेन चल रही है, the train is in motion. Let's take another example. He lives in Bareilly. Sorry, he lives at Bareilly in UP. The train will arrive at 6 AM in the morning. Let's take another example. He jumped into the river. He jumped into the river. He will come on Monday. He will come on Monday. On. Here on is preposition. He will go to Bareilly. He will go to Bareilly. यहाँ पर to है, preposition है. Let's take some another example. He will go to college from next Monday. He will go to college from next Monday. जैसे he has been raining for 2 hours. Sorry, he नहीं, it. It has been raining. It has been raining since 2 o'clock. He worked for 3 hours. Where do you come from? Here, from is a preposition. So, ये हमने बात करी prepositions की, और English में हमने कुछ original content, overall क्या क्या main factor रहते हैं English बोलने के लिए, कौन कौन से हम factor की मदद से English बोल पाते हैं, वो सब हमने बात करी यहाँ पर, और basic concept की बात करी English में. तो आज का टॉपिक ज़्यादा बड़ा ना करके इतना ही रखते हैं, और ये वीडियो आपको अगर बाकी पसंद आई हो तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. धन्यवाद. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ. थैंक यू. स्टे ट्यून विद अस. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ, और सपोर्ट करते रहिए गाइस. और जल्दी ही 1K सब्सक्राइबर मेरे चैनल पर होने वाले हैं. ये आप ही की बदौलत है, सो दैट हम यहाँ तक पहुँच पाए हैं, और आगे भी ग्रो ऐसे ही होता रहेगा चैनल, ऐसी आशा करते हैं आपसे. धन्यवाद. मिलते हैं. धन्यवाद. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ.